गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस बहुत दिनों बाद वीडियो आ रहा है। मेरा जो गाड़ी है ना उसका साउंड में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो आज ठीक करने वाला है। वो आपको दिखा देता हूँ इसका साउंड कैसा है। आप पहले सुन लो इसका साउंड कैसा है, देख सकते हो अंदर से कैसा कट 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 साउंड आ रहा है। तो अभी इसको ठीक करेंगे, देखते हैं क्या क्या ठीक करना पड़ता है। आप लोगों को सब कुछ डिटेल दिखाएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहो, वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। इधर देखो मासूद, हाँ कुछ बोल। बहुत अच्छा मॉडिफाई किया है तुमने। बहुत अच्छा मॉडिफाई किया ना, लेकिन गाड़ी का तो हालत खराब हो गया। तो गाइस अभी इसको खोलने के बाद देखते हैं क्या चेंज करना पड़ता है। आप लोग वीडियो देखते रहो, बहुत ही मज़ा आएगा। सब कुछ डिटेल सबको पता चलेगा। अगर आपका स्कूटर भी ऐसा कुछ साउंड करे तो आप भी ठीक कर सकते हो ऐसे, ठीक है। तो आप वीडियो देखते रहो। तो गाइस इधर देख सकते हो गाड़ी और इंजन अलग अलग हो गया है अभी। और ले गया खपरी और ये अब इसको खोल के देखना पड़ेगा इसमें क्या प्रॉब्लम है, कहाँ से साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। तो गाइस इधर देख सकते हो इंजन खुल गया है। बोलो कल किसने कुछ लाया? ये है टाइमिंग चेन और इसके अंदर एक मतलब चीज़ है वो टूट गया है, तो अभी इसको पूरा खोलना पड़ेगा। इधर इसके अंदर एक गार्ड होता है वो टूट गया है, तो इसे खोल के उसे ठीक करना पड़ेगा। इस तरफ है वन वे बियरिंग, इधर है मोटर है और इसके अंदर है क्या कहते हैं उसे आर्मेचर है। आर्मेचर के अंदर टाइम जो वन वे बियरिंग होता है, तो उसका भी एक लाट होता है। वो अगर लूज हो जाता है तो भी साउंड करता है। इसको भी खोल के चेक करना पड़ेगा। तो गाइस ये है आर्मेचर फैन और ये देखो ये जो है उसके अंदर है आर्मेचर कॉइल और उसके अंदर है और इसको पूरा खोलना पड़ेगा। गाइस इधर देखो, इससे पहले भी एक मैकेनिक को दिया था तो उसने खोला था, शायद उसके पास रेंज था कि नहीं। ये लाट वगैरह ना पूरा इसका हालत ख़राब कर दिया, खुल ही नहीं रहा। इसीलिए कहता हूँ अगर आप लोग गाड़ी दिखाओ तो अच्छे मैकेनिक को दिखाओ, हर किसी को मत दिखाओ। इसका इस लाट का हालत देखो। इंजन हेड खोल गया। गाइस इधर देख सकते हो ये जो चीज़ है ये पूरा टूट गया है। ये जो है ना इतना लंबा था तो ये टूट के छोटा हो गया है, तो ऐसे साउंड आ रहा था। तो इसको अभी चेंज करना पड़ेगा। इधर देख सकते हो ये है पिस्टन और इधर देख सकते हो ये कितना लूज है। ये देखो, तो इसकी वजह से भी साउंड आ रहा है। तो अभी तो इसे चेंज नहीं करेंगे, देखते हैं थोड़ा सा साउंड कम हो जाएगा, लेकिन इसका साउंड रहेगा। तो गाइस ये है मोबिल पंप, ये ख़राब हो गया है, इसको चेंज करना पड़ेगा। और अभी उधर ऑन वे बियरिंग से करेगा, इसके लिए खोल रहा है। इधर देख सकते हो मैग्नेट खोल रहा है, मैग्नेट के पीछे रहता है वन वे बियरिंग। तो गाइस ये है वन वे बियरिंग। ये इसमें जो नाट है ना ये अगर लूज रहेगा तो भी कट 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 आवाज़ आएगा। तो अभी तो ये लाट सही है, अभी फिर भी इसके अंदर खोल के इसके अंदर देखेगा इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं। कैसे ये जो चीज़ है ना इसमें दो बियरिंग है। इधर देख सकते हो, इधर एक बियरिंग है और यहाँ पर एक बियरिंग है, ठीक है। तो जो मोबिल पम्प जो ऑयल इंजन ऑयल पम्प जो है ना वो ख़राब हो गया है, जिसकी वजह से इसमें इंजन ऑयल नहीं आ पाया, ठीक है। तो इसकी वजह से इसका साउंड आता है। देखो आप देख सकते हो, शायद आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं पता, लेकिन जब ये ज़ोर से घुमाता हो ना तो साउंड निकलता है इधर से। इधर देखो है ना। गुराइंदर शब्द करे जाता है। देख सकते हो इसमें से साउंड आ रहा है, ठीक है। तो अभी वो इंजन ऑयल पंप जो है उसे सेंस करना पड़ेगा, उसके बाद इसमें ऑयल आएगा तो इसका साउंड जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो अभी उसको सेंस करना पड़ेगा, ठीक है। तो बाकी ये बेयरिंग जो है ना, बेयरिंग ख़राब नहीं हुआ, बेयरिंग सही है, लेकिन इसमें वो
इंजन ऑयल नहीं जा पा रहा था, इसीलिए साउंड आता। ऐसे ये देखो, ये है नया वाला, ये है नया वाला ये, और ये देखो ये पुराना वाला, इसका हालात देखो कैसा हो गया। रात हो चुका है, अभी भी काम चल रहा है, इधर देख सकते हो, अभी टाइमिंग से रिपीट हो रहा है। तो गैस अभी पूरा फिट होने के बाद आप लोगों को साउंड सुनाता हूँ। तो गैस फाइनली कंप्लीट हो चुका है, जब देख सकते हो गाड़ी पूरा रेडी हो गया है। अभी मैं आप लोगों को साउंड सुनाता हूँ उसका। अभी देख सकते हो, इसका साउंड सुन सकते हो। साउंड पूरा मस्त हो गया, अभी कोई मतलब एक्स्ट्रा नॉइज नहीं आ रहा। ठीक है, तो गाइस आज का वीडियो इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और मिलते हैं अगले कोई नया वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना, टाटा।